हेलो दोस्तों, कभी कभी बूफरों में एक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा सामान्य आती है और हर एक बूफर में आती है, चाहे कैसा भी बूफर हो। प्रॉब्लम ये होती है कि जब हम वॉल्यूम को खोलते हैं तो साउंड अच्छा निकलता है, और जब वॉल्यूम हम बिल्कुल बंद कर देते हैं तो झरझराहट करता है। कभी एक कॉलम करता है तो कभी दूसरे कॉलम करता है, और कभी कभी बेस वाला भी हमारा कभी कभी झरझराहट करता है। तो इस प्रॉब्लम के लिए हम क्या करते हैं, आईसी चेंज कर देते हैं। हम आईसी चेंज कर देते हैं, 20-30 हो चाहे 20-50 हो, आईसी चेंज कर देते हैं। लेकिन ये प्रॉब्लम फिर दोबारा से आ जाती है, महीने में, 2 महीने में, 6 महीने में, साल भर में। तो इस प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए दूर कैसे करें, तो मैं आपको बता दूं कि आप देख रहे हैं आईसी है 20-30 है, तो आपको ये पहली पहली टांग पर आपको एक रेजिस्टेंस मिलेगी बनके की। ठीक है ना, बनके की रेजिस्टेंस मिलेगी, जेल लगी हुई है आपकी, कत्थई काला लाल। ठीक है ना, तो ये लगी हुई है। ठीक है ना, तो आपको इस तरह लगानी है, पहले आईसी चेंज करनी है, उसके बाद में ये आप देख रहे हैं रेजिस्टेंस इस तरह लगानी है, और आपकी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी हमेशा हमेशा के लिए। और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर करते जाना। थैंक यू दोस्तों।